क्या कभी अंबर से सूर्य बिछड़ता है, क्या कभी बिन बाती। ये सिर्फ तस्वीरें नहीं हैं, ये उन लोगों का दर्द है जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी एक पल में टूटते हुए देखी। हे भगवान, किसी गरीब का घर मत उजाड़ना, क्योंकि वो घर ईंटों से नहीं उम्मीदों से बना होता है। आज दीवारें टूटी हैं, कल शायद ये लोग फिर संभल जाएंगे, लेकिन इस दर्द का निशान शायद कभी नहीं मिटेगा। प्रभु, बस इतनी दुआ है, इन गांव वालों को फिर से मुस्कुराने की वजह दे देना। कैसे जिएंगे हम